Good afternoon, one and all present here. I wholeheartedly welcome all of you at the virtual platform of Little Frost Group of Schools. I know everyone is excited right now because it is your presentation day. It is your celebration day. I know this may be the culmination session. Means today we are going to overlap this event, but this learning experience will be cherishable for all. I believe that. So, with reverence for Spik Mackey and Guruji for making this event possible and successful, I would like to invite Samya Singh to throw light on the art form learned during these five auspicious days. Samya, over to you. A very good afternoon to everyone. My name is Samya Singh and I'm from Little Flowers Groups of School. And I'm very thankful for getting a chance to speak on this topic because from what I believe is that music is the greatest healer of one's soul. Each and every beat of music it's selling is its own story. And with vocals accompanying it, the story becomes more engrossing and more melodious. And Hindustani classical vocal music, it signifies the proud heritage and history of the nation. From the sky-touching ragas and captivating taans, it's difficult not to lose oneself in this music. Hindustani vocal music is the classical vocal music of North India, and it is a solitary pursuit that focuses mainly on melodic development. Hindustani classical vocal is also referred as Shastri Sangeet. Or Shastri Sangeet ki utpatti Hindu Puran Samved se mani jati hai. Isme sa re ga ma pa dha ni aur sa ke aath bunyadi suron ke saath sabse jatil aur purn sangeet pranali hai. Iski prakriti monophonic yani ek lay mein gaayi jane wali hai. भगवान कृष्ण और प्रकृति का सौंदर्य हिंदुस्तानी संगीत का मुख्य विषय है और हम सब बहुत भाग्यशाली हैं कि हमें पिछले 5 दिनों में इस वर्कशॉप कम इंटर्नशिप में वृंदावनी सारंग सीखने का मौका मिला जो श्री कृष्ण के प्रति प्रेम जताने का एक तरीका है. Well, if we talk about the artist who doesn't know Tansen and his Rag Deepak and Rag Megh Mallar, who doesn't know Haridas and his melodious voice reeking of devotion for Lord Krishna. From what I believe is that the work that Spik Mackey has been doing to bring back the heritage to the lives of young generation who are somewhere lost in this pop culture right now is very great. And as I put a stop to my voice, I would like to say that when sound is stretched, it becomes music. When movement is stretched, it becomes a dance. When mind is stretched, it becomes meditation. And when life is stretched, it is a celebration. I wish you all a very happy Dashera, and I hope all of you have a great day. Thank you. Wonderful. You expressed your passion for music through your words. So, renowned classical vocalist, Guruji Shri Kumar Mardurji needs no introduction. But as the parents are also here with us today, so I would request Adhya Jain to introduce Guruji and his disciples. We are already in awe with the art form of Guruji, but Adhya, would you elaborate? Good afternoon, everyone. Thank you, Rakhi ma'am. And I wanted to share introduction of Guruji, though he needs no introduction, as Rakhi ma'am said. And throughout this enlightening musical workshop, we had the best gurus, I must say this. We had Shri Kumar Mardurji with us, who is well known as Swar Samrat also, and has an expertise in Hindustani classical music. We all know that every amount of practice falls short in learning classical music, and whether it's classical dance or classical music, any form of classical culture needs immense amount of practice. And so our Guruji started pursuing music from his childhood only and learned every specifics from his father, Sri Somnath Mardurji. And now he's continuing his family legacy. And Guru Nanak once said that no man in the world live in delusion. No one can cross over without a guru.
Guruji has carved a niche for himself in the world of Indian classical music. He has been awarded with many prestigious awards like Dr. Mallika Arjun Mansoor Yuva Puraskar, Dr. Vasantrao Desh Pandey Memorial Yuva Kalakar Puraskar, Vidyasagar Award, and actually the list is endless. And without a guru, no one can cross over, as I said. We have Shri Mrinal Ranjan Ji, Shri Pavan Chaubey Ji with us, who are proficient disciples of Shri Kumar Mardu Ji, and they were guiding stars of the whole workshop. And I thank all of our gurus who imparted the immense wealth of knowledge in all of us. Thanks to all the gurus who guided us in this whole workshop. I think it was the experience which will be cherished by all of the members of the workshop. Over to you, Rakhi ma'am. Thank you so much. Thank you, Adya. Guruji, now I would request you to share your experience with these kids. You know, their journey from ground level to this raised curiosity level. तो जो चेतना आपने इनके मन में जगाई है उसके विषय में आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है? प्लीज गुरुजी, नाउ ओवर टू यू। या, थैंक यू। मुझे बहुत खुशी है कि आप सब बच्चे, सब लोगों के साथ मुझे जुड़ने का एक मौका मिला है। एंड दिस अपॉर्चुनिटी, यू नो, एवरी टाइम पिकमिके के साथ जब भी मुझे मौका मिलता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, you know, so that I can, you know, share my whole journey और बच्चों को मैं सिखा पाऊंगा और उनको थोड़ा सा, you know, inspire कर पाऊंगा सुनने के लिए, सीखने के लिए, रियाज करने के लिए और समझने के लिए कि हमारी हमारी संस्कृति में इतने सारे, हमारे संगीत को, संगीत और लेके बहुत सारे ऐसे विषय हैं, उनके बारे में सीखने, जानने के लिए और उसको अपने जीवन शैली में लाने के लिए, और उनको सिखाते हुए, और वो जैसे सीखते हैं, कितने इंटरेस्ट से सीखते हैं, वो देखने में इतनी प्रसन्नता महसूस होती है कि यू नो, ऐसा मौका बार बार मिलते रहे ऐसे मुझे महसूस होता है। और मैं सारे बच्चों को यही बोलना चाहता हूँ कि आप अभी चार पाँच दिन में, हम पता नहीं हम कितना सीखा पाते हैं या आप कितना सीख पाते हो, लेकिन एक एक इंटरेस्ट जगा पाते हैं कि आप में, कि आप कुछ सीखें, समझें और इसको अपने जीवन में लाएं और करते रहें, गाते रहें। गॉड ब्लेस यू एवरीवन। आप अच्छे से रहो और अच्छे से गाओ और भगवान आप सबको खुश रखें। गॉड ब्लेस यू। धन्यवाद। सो नाउ इट्स द प्रेजेंटेशन टाइम। रेडी? Because almost all of the students practiced very well. Practice में किसी की कोई कमी नहीं थी, बहुत मेहनत की है बच्चों ने, और गुरुजी के लिए भी बहुत मुश्किल हो रहा था कि कुछ बच्चों को कैसे सिलेक्ट किया जाए। बिल्कुल। But we had to because of the time constraint. So we have selected a few students and they will perform today and let you drench in the nectar of music. So ready? Bhakti is ready. Yes, ma'am. First, I would call Nandini girl. We all are ready. Yes. Nandini, present the song in your melodious voice. And okay, rest of the students, Nandini, please better mute yourselves when you are not speaking. Tanpura, can we have the Tanpura, please? Tanpura, 1 minute. Tanpura on hone do. Divakar sir. Sir, please wait. And beta, if possible, ask your parents to join you. Ta ni ta
What a mesmerizing performance. Soulful voice, surreal presentation. Our principal ma'am has joined our meeting and she will give the blessings at last after the presentation of all the students. So Divakar sir, once. Okay. So now, the next turn is of Vanshika. I would request Vanshika to perform and
again mesmerizes. Vanshika, over to you. Vanshika Tyagi or Vanshika? Tyagi. Vanshika Tyagi. Sumit Thakkar from India International School. Yes, ma'am. Now it's your turn to present your bandish and mesmerizers. Yes, ma'am. So,
दिवाकर सर तानपुरा. Sagari umariya mu Sagari umariya mu Tujhat priya I think there is some network issue. Sumit. Now I would request our little nightingale Manvi Rana from Hansraj Model School Delhi. Sumit can perform later if network issue is solved. Yes. Manvi Rana, over to you, beta. Sagari umari amori. Sagari umari amori. Sagari umariya mori Sagari umariya mori Bita jat piya bina Sagari umariya mori Sagari umariya mori Karke bahana sautan ghar jana Karke bahana sautan ghar jana Prem kiya sang mose प्रेम किया संग मोसे की निघात पिया बिन सागर ओ मरिया मोरी सागरी ओ मरिया मोरी Sare ma pani sa sagari o Maria mori Sagari o Maria mori Mamare sani sare ma pani sa sagari o Maria mori Sani pamare sani sare ma pani sa sagari o Maria mori Sagari o Maria sani sare ma pare ma pani sa Sagari o Maria mori Sagari o Maria mori sani sare ma pa mare ma pani sa Sagari umariya mori Sagari umariya Sagari umariya Sagari umariya mori
Wow, wonderful. So I was right in calling her the little nightingale? Yes, of course. So now it's the turn of Bhavya Shekhawat from India International School. She will present her bandish and enthrall the audience. Bhavya Shekhawat, over to you. Well done. Now we have Purva Bhardwaj from India International School. She will present her bandish. Purva Bhardwaj. Sagari Umari Sagari Umari Sagari Umari Sagari बीत जात बीत जात पिया बे तगरी उमरी तगरी उमरी कर के वाहन सौतन घर था कर के प्रेम पिया संग मोसी कीनी घात पिया बे तगरी उमरी तगरी उमरी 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 Very good. Okay. It's the turn of Tithi from Little Flowers Public Senior Secondary School to present the song. Tithi, over to you. Yes, ma'am. And am I audible? Audible but not visible yes, ma'am. Right now. Ma'am, am I visible now? Yeah. Okay. Oh. Mare Nita Nita Re Ma Pa Ma Nita Ma Pa Nita Mm-hmm.
के बाहन कर जान कर के बाहन कर जान प्रेम किया संग मोके प्रेम किया संग मोके की घात की निघात घात पिया बिन सबरी उमरिया मोरी सबरी पिया मोरी सबरी उमरिया मोरी निसरे म पानी सा सगरी उमरिया मोरी सागरी ओ मरिया मोरी ममरे संसरे म पानी सा सागरी ओ मरिया मोरी सागरी ओ मरिया मोरी तनि पमरे संसरे म पानी सा सागरी ओ मरिया मोरी सागरी ओ मरिया सानी सरे मा परे मा पानी मा पानी सा सागरी ओ मरिया मोरी सागरी ओ मरिया सानी सरे मा पमरे मा पानी सारे सानी सा सरे मरे मरे सानी सरे रे सानी सारे सानी पानी पमरे मरे सानी सा सागरी ओ मरिया मोरी सागरी ओ मरिया मोरी ओ मरिया मोरी धन्यवाद वेरी गुड अमेजिंग नाउ वी हैव लास्ट पार्टिसिपेंट पूर्वा त्रिपाठी फ्रॉम लिटिल प्लास पब्लिक सीनियर सेकेंडरी स्कूल पूर्वा ओवर टू यू बेटा Keep the mic near your mouth.
सभी गुरुजनों को मेरा सादर नमस्कार एंड गुड आफ्टरनून एवरीवन। आई एम तनीषा राघव फ्रॉम लिटिल फ्लावर पब्लिक सीनियर सेकेंडरी स्कूल। आई वांटेड टू शेयर माय एक्सपीरियंस आफ्टर अटेंडिंग दिस 5-day वर्कशॉप। आई एंजॉयड दिस वर्कशॉप अ लॉट एज आई लर्न्ड अबाउट क्लासिकल हिंदुस्तानी संगीत। आई हैड वेरी लिटिल नॉलेज अबाउट इट बट नाउ आफ्टर दिस वंडरफुल वर्कशॉप बाय स्पिक मके आई फील वेरी ब्लेस्ड। आई हैव लर्न्ड अबाउट ताल सरगम्स how to count beats and sing with them. Me and my friends learned Raag Vrindavani Sarang originated by Ustad Faiz Khan from our respected Guruji Shri Kumar Mardal Ji. He is so soft-spoken and patient with us. He taught us everything in a very understandable and easy manner. His disciples, Shri Minal Ranjan Ji and Shri Pavan Chaubey Ji, they both were amazingly supportive too. It was definitely an auspicious opportunity for me to attend this kind of workshop. I look forward to more such workshops in future and to know more about Indian culture and its heritage. This whole experience will always hold a special place in my heart. Thanks to the school management and music teachers for providing me this great opportunity to attend it. Good afternoon, my name is Bhakti. I study in 8th standard and I'm from Little Flower Public Senior Secondary School. I wanted to share my experience about this intensive workshop that I attended. I feel privileged to be here at this prestigious platform among esteemed Guruji, teachers and fellow learners. I had a wonderful time learning classical music through these intensive workshops. It was such an honor to be a part of this and grow myself with incredible artists. Guruji, Shri Kumar Mardulji and his disciples, they taught us with so much patience. For me, I didn't even had any idea about Indian classical music, but the way they taught us so calmly made me feel like I was taking real classes rather than any online session. I'm really grateful to Spik Makay for organizing Anubhav Bhi and my school that brought this opportunity to us. Spik Makay had also prepared a lot of programs for us throughout the workshop. I tried to join each of them, including morning yoga sessions and evening concerts. It left an indelible mark on me about my heritage and culture. How beautiful and thoughtful our Indian culture actually is. Each program had its own style, essence, and meaning. It was such an heartwarming yet special experience to me. Please accept my humble gratitude. गुरुजी, जिस तरह से आपने इन बच्चों को इन 5 दिनों में इतना उत्साहित किया, इंस्पायर किया, इन द सेम वे हम लोगों को भी रोज कुछ नया सीखने के लिए हमारे प्रिंसिपल मैम नीता दुआ मैम रोज इंस्पायर करते हैं और रोहित सर है वो हमें रोज कुछ नया सिखाते हैं। हियर एज इज नथिंग अ मैटर। बिल्कुल। तो प्रिंसिपल मैम से रिक्वेस्ट है अनमोल वचनों से हमें थोड़ा जागृत करें। ये मधुर जी नमस्कार, आपका अभिनंदन। नमस्कार। और जितने भी यहाँ सब लोग स्पीक जो है पूरी मैनेजमेंट टीम जॉइन किया है, आप सबका हम अभिनंदन करते हैं। और आई मिसेज नीता दुआ, प्रिंसिपल ऑफ लिटिल फ्लावर पब्लिक सीनियर सेकेंडरी स्कूल, टू प्रिविलेज दैट अवर स्कूल गॉट एन अपॉर्चुनिटी टू होस्ट द इवेंट अनुभव 3। अनुभव बड़ा एक अच्छा वर्ड है कि आज हमें एक संगीत का एक अनुभव हुआ और क्लासिकल और शास्त्रीय संगीत से काफी जो हमारा समाज है काफी दूर जो एक नई जनरेशन आई है, अगर आपने उसको मोटिवेट किया तो बहुत बड़ी बात है। कि स्कूल के अगर विद्यार्थी चाहे उसमें 30 स्टूडेंट्स ने किया 40 ने किया, बिल्कुल डेफिनेटली जो 30 बच्चे हैं 300 बच्चों को और भी बोलेंगे और उनको बताएंगे क्लासेस में कि जो हमारे देश का कंट्री का जो ट्रेडिशनल जो प्राचीनतम समय से हमारा चला आ रहा है। खुद मैं हिस्ट्री के अध्यापक हूँ, मेरा विषय इतिहास है और मैं क्लास 12th-12th क्लास के जो विद्यार्थी हैं उनको पढ़ाती हूँ और मैंने बार बार उनको कई शताब्दियों से उसके बारे में बताने की कोशिश भी की अपने बच्चों को। मेरा 33 इयर्स का एक्सपीरियंस है तो मैं बार बार यही कोशिश करती थी कि हमारा जो इतिहास है बहुत अच्छा है, उसकी आप रिस्पेक्ट करें। चाहे सबसे बड़ा उसमें संगीत है, हमारे काव्य हैं और हमारे जितने हम पेंटिंग्स या जो भी हम देख रहे हैं आर्किटेक्चर, पूरे विश्व में ही भारतवर्ष की ही देन है।
जो हमारी सिविलाइजेशन है, हमारी सभ्यताएं हैं, वो सब हमें यही बताती कि आप सबसे पहले अगर आप अमेरिका को जानना चाह रहे हो या दूसरे देशों को जिनका इतिहास इतना नया है, और भारत का इतिहास सबसे पुराना है, मैं बच्चों को आपको बताना चाहूंगी कि अगर जितनी हम कंट्रीज देखते हैं सबसे एशिया कॉन्टिनेंट में भारतवर्ष एक देश है जो पूरे विश्व के मानचित्र में एक ऐसा देश है जिसका इतिहास लाखों हजारों साल पुराना है, जिसमें राम और कृष्ण रहे, बाद में वही वाल्मीकि आए और वही तुलसीदास जी, और उसके बाद एक जो हिस्ट्री में सबसे फेवरेट मेरे मैं अशोका ग्रेट थे चाहे उसमें अकबर थे, तो अकबर जो थे उनको पढ़ना लिखना नहीं आता था, उनकी दरबार में 9 रतन थे जिसमें तानसेन थे, तो वो इतने इंटेलिजेंट थे अकबर जो थे वो, क्योंकि वो पढ़े लिखे नहीं थे लेकिन सुन के सब कुछ, उनकी स्किल इतना इंटेलिजेंट था कि सब कुछ सुनकर वो अपने आप को पूरे उन्होंने इतना अच्छा उन्होंने चलाया। ऐसे काफी हमारे देश में काफी लोग जो रहे हैं, तो उसके प्राचीन अगर इतिहास में देखें हमारी 17वीं-18वीं शताब्दी में 16वीं शताब्दी में, तो सबसे पहले हमें तानसेन का नाम भी आता है, मैंने मूवीज भी उनकी देखी है, जो मेघ मल्हार गाते थे तो एकदम बारिश आ जाती थी और दीपक राग गाए तो दीपक जल उठते थे, तो शास्त्रीय संगीत में इतनी ज्यादा शक्ति है। और कई बार मेरे को टीचर्स का इंटरव्यू लेना होता है लेकिन मुझे इतना एक्सपीरियंस नहीं शास्त्रीय संगीत के बारे में, तो मैं फिर भी उसको सुनकर या भी हमें कोई टीचर को रखना है, मैं दूसरे टीचर को भी जो म्यूजिक के बिठाती हूँ कि अगर इस टीचर को रखना है सबसे पहले हम उसका सुनकर देखते हैं वो कितना अच्छा गीत गाती है और कितने अच्छे ढंग से अपने बच्चों को सिखा सकती है। हमारे यहाँ आशा सक्सेना मैम है और अमीन सर भी आए जो कलकत्ता के रहने वाले हैं, तो बंगाली लोग तो बहुत ही, रविंद्रनाथ ठाकुर जिनके वहाँ की बंगाल से आए हैं वो लोग, मैं बड़ी उनकी रिस्पेक्ट करती हूँ, उन्होंने 2-3 साल में वर्चुअल में आए, वो कोविड में आए लेकिन फिर भी मैं मधु जी को बताना चाहूंगी काफी कोशिश की है उन्होंने बच्चों को सिखाने की, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी की है, बहुत खुशी की बात है। और मैं भी एक प्रधानाचार्य होते मुझे भी लगता है कि हम ज्यादा फिल्मी सॉन्ग्स पे उस पे अपने प्रोग्राम्स करते हैं ज्यादा से ज्यादा, अगर क्योंकि इस तरह हम अगर हमारा रुझान रहेगा तो ऐसा कुछ भी हमें करना चाहिए। अभी हमने दशहरे का नाटक किया था, गांधी जी पे किया, सब वर्चुअल में हमने बच्चों को सिखाया सब चीजें, तो इसमें आमीन और आशा सक्सेना मैडम ने काफी वर्क किया और उन्होंने नित्य नाटिकाएं इसमें तैयार करी, कृष्णा के ऊपर भी किया उन्होंने, तो ये सब चीजें धीरे धीरे अभी आपके से हमारा जो हमने आप लोगों से सीखा स्पीक मिक से, तो एक मैं लगा कि इस परंपरा को हम आगे इसके लिए मैं क्रेडिट जो स्कूल के एग्जीक्यूटिव मैनेजर है हमारे डायरेक्टर रोहित दुआ सर, उन्होंने मोटिवेट किया सबको हमें, जब मैंने स्पीक मिक में नया मैम है, ग्रुप भी है हमारा इस प्रिंसिपल्स का, नया मैम जो है इसकी एडमिन है, वो टाइम टू टाइम पे हमें बताती रहती है कि आप क्या कर सकते हैं, तो बहुत ही अच्छा उन्होंने शुरू किया, तो मैं उनको भी थैंक्स बोलूंगी। तो शास्त्रीय संगीत के लिए जो एक श्रद्धा की लो जो आप सबने हमारे मन में जगाई है, हमारे जो हमारे एक सौभाग्य हमारे छात्रों का कि हमें शास्त्रीय संगीत की बारीकियां आप जैसे जो विख्यात गुरु हैं उनसे सीखने का अवसर मिला, तो मैं तो फिजिकल भी मिलना चाहूंगी कभी, हमें आपको गणमान्य अतिथि आपको बुलाएंगे और आप हमारा जरूर आप स्वीकार करना, और ये हम सबके लिए एक अवार्ड ही है। अगेन आई वुड प्रपोज अ वोट ऑफ थैंक्स टू गुरुजी एंड ऑल टीम एंड ग्रेटिट्यूड द स्पीक मेकर टीम ऑल मेंबर्स एंड थैंक्स टू मिसेस स्मृति फॉर कोऑर्डिनेट टू इवेंट विद अवर स्कूल एंड ऑफ कोर्स थैंक्स राखी मैम, थैंक्स टू फ्रेंड्स ऑल, लॉट ऑफ बेस्ट विशेस टू ऑल पार्टिसिपेंट्स फ्रॉम डिफरेंट पार्टिसिपेटिंग स्कूल आल्सो, एंड वुड आल्सो थैंक्स द पेरेंट्स, मैं अपने पेरेंट्स को भी थैंक यू करना चाहिए कि वो अपने बच्चों को मोटिवेट करते हैं, पूर्वा को तिथि, तिथि बड़ी हमारे टैलेंटेड है, और क्या क्या नाम है राखी जरा एक बताना और भी, मैं नोटेड नहीं है नेम, नंदिनी है, नंदिनी का तो मैंने सुना बड़ा अच्छा ड्रेसअप होके, कई बच्चे बड़े स्मार्ट बन के आए बड़े अच्छे लग रहे थे शास्त्रीय संगीत गा रहे हैं, क्योंकि पर्सनैलिटी है वो सब चीज को बताती है गेटअप जो फुल अपने आप देते हैं, तो प्लीज स्टूडेंट गिव दिस पैशन फॉर म्यूजिक आर्ट एंड कल्चर अलाइव इन हार्ट, हमेशा आप सोचते रहें म्यूजिक से आपकी जो एक मेडिटेशन एक लाइफ बहुत अच्छी हैप्पी आ जाएगी। थैंक्स आशा मैडम, थैंक्स आमीन, थैंक यू ऑल फॉर योर सपोर्ट, गॉड ब्लेस यू ऑल और हैप्पी एवरी विश वेरी हैप्पी दशहरा, कल दशहरा है तो दशहरा में यही है हमेशा असत्य पे सत्य की विजय होती है, तो हमें अपने देश का प्राचीनतम जो सबसे इतिहास है, कल ही हमारे सामने आएगा कि हम कितने सालों से हम जब भारतवर्ष में पैदा हुए जब से ही हम दशहरा फेस्टिवल्स को मना रहे हैं, और हर साल हमें बार बार ये याद दिलाया जाता है कि बुराइयों की कैसे हार होती है और सत्य की कैसे विजय होती है।
तो आप सबका अभिनंदन, धन्यवाद. थैंक यू वेरी मच. गुड आफ्टरनून मैम. थैंक यू वेरी मच मैम. अब एट लास्ट आई वुड रिक्वेस्ट रोहित सर. विदाउट रोहित सर वी कुड नॉट हैव इमेजिन्ड दिस प्रोग्राम. सर ओवर टू यू. Thank you, Rakhi ma'am, and thank you, Neeta ma'am, for sharing wonderful word with all of us. और आज मैं एक बहुत अच्छा ही पूरे दिन रहे. हमने पिछले 4 से 5 दिन में काफी कुछ सीखा. और जब हम पहले इस प्रोग्राम की कर रहे थे तैयारी, हम था कि कैसे ये होगा. और सर से मेरी गुरुजी से बात हुई. गुरुजी कह रहे थे मैंने पहले कभी ऑनलाइन प्रोग्राम ऐसा ऑनलाइन हुआ नहीं है, मैंने नहीं किया. और सर बहुत ईजी है, आप बहुत अच्छे से करना आपको आता है. अपनी अपने पूरा नॉलेज आपको अच्छी है. ऑनलाइन की हम आपको हेल्प करेंगे, अच्छे से हो जाएगा. मैं बीजेस में ज्वाइन कर रहा था, इतने अच्छे से पूरा प्रोग्राम हुआ, मैनेज हुआ. किसी को पता ही नहीं चला कि कैसे 4 दिन अच्छे से गुजर गए. सबका माइंड फ्रेश हुआ. म्यूजिक से फ्रेशनेस तो अच्छे से आती है. आपका पूरा एक माइंड फ्रेश और आत्मा जो बोलते हैं तृप्त हो जाती है. वो म्यूजिक चीजें हो सकती हैं. तो गुरुजी ने काफी अच्छे से कराया. गुरुजी के साथ मिस्टर रंजन जी एंड पवन जो चौबे जी रहे साथ में, और काफी अच्छे से प्रोग्राम रहा. और बाकी स्कूल्स के टीचर्स का, स्टूडेंट्स का, पेरेंट्स का भी थैंक करना चाहूंगा. 3 स्कूल्स हमारे साथ में और थे. हंसराज मॉडल स्कूल, इंडिया इंटरनेशनल स्कूल जयपुर राजस्थान, लॉरेंस एंड मायो पब्लिक स्कूल कोटा, एंड दिल्ली स्कूल ऑफ बिजनेस. इनसे कोई टीचर्स हमारे साथ अगर है यहाँ पे अभी, इफ दे वांट टू शेयर एनी एक्सपीरियंस, आई लव टू कॉल देम ऑन दिस प्लेटफॉर्म. एंड आगे भी हम स्पेसिफिक पैकेज का प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करना चाहेंगे. और जैसे मैम ने बोला, मिस्टर गुरु जी को जरूर स्कूल में बुलाएंगे. कोई प्रोग्राम ऐसे ही होता है, इनविटेशन सबको बिल्कुल जरूर. तो एक बहुत ही अच्छे पॉजिटिव नोट पे इसको मेंड कर रहे हैं. और काफी दिन पूरे साल के हिंदू कैलेंडर के हिसाब से अच्छे दिन होते हैं ये. पूरा 9 दिन उनमें ये प्रोग्राम हुआ. और कल ये दशहरे का भी दिन है, तो साथ में इसको मेंड करेंगे. थैंक यू सो मच टू ऑल स्टूडेंट टीचर्स and music teachers, Amin sir, Vinita ma'am, Asha ma'am, Achana ma'am, and our coordinator for the event, Rakhi ma'am, and the face behind all IT team, Mr. Krivakar, to manage all this IT stuff. Thanks to you all. Sir.